बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल पाकिस्तानी फूड रेसिपीज़। आज हम बनाने जा रहे हैं अंडे वाली डबा रोटी, जिसके लिए हमें चाहिए 1 टेबलस्पून चीनी, 2 टेबलस्पून दूध, 1 अदद अंडा। अंडे के अंदर चीनी डालेंगे, 2 टेबलस्पून दूध डालेंगे, और इसको मिक्स करेंगे। एक टेबलस्पून तेल डालेंगे। अपनी ब्रेड को हम अंडे में डिप करेंगे। अब इसको फ्राई करेंगे। हमारी मज़ेदार अंडे वाली ब्रेड तैयार है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।